दोस्तों हमारे पास से ना मोबाइल में फ़ोल्डर लगाने के लिए आया है। देखिए इसका जो फ़ोल्डर है ना पूरी तरीके से ख़राब हो गया था, यानी इसका टच और जो स्क्रीन ना वो भी दोस्तों हमारा अंदर से फूट गया था, फूट गया है। तो इसमें आज हम फ़ोल्डर ऐड करेंगे। देखिए हमारे पास ओप्पो F9 का है सेट यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर जो भी ग्लू वगैरह है ना, यहाँ से मैंने धीरे धीरे करके यहाँ पर ग्लू रिमूवर की मदद से यहाँ पर हम हटा लेंगे। तो देखिए यहाँ पर बैटरी वगैरह सब कुछ अलग किया है, यहाँ पर फिंगरप्रिंट। तो जैसे ही दोस्तों हमारे पास फ़ोल्डर आ जाएगा ना, तो हम इसमें फ़ोल्डर लगाकर कस्टमर को दे देंगे। तो देखिए दोस्तों हम अपने शॉप पर इस प्रकार से जो है मोबाइल रिपेयरिंग और जन सेवा केंद्र का यहाँ पर काम करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा इस प्रकार से शॉप है।